महीने में 8 लाख रुपए का लोन चुका दिया। ये सब इसलिए हुआ क्योंकि मैंने एक पैसा कमाने वाली गेम को डाउनलोड किया। इस गेम में अगर आप दिन में 20 मिनट भी खेलें तो आप आसानी से 3 लाख तक कमा सकते हैं। अगर आपके पास ज्यादा खाली समय है तो आप ज्यादा कमा सकते हैं। डाउनलोड करें और 60,000 रुपए का नकद इनाम पाए। इस गेम में पैसे निकालने की कोई सीमा नहीं है, आप चाहे जितना भी जीतें।